ऊंची उड़ान भरते परिंदे और घर के बगीचे में चहकने वाली छोटी सी चिड़िया भी हमें बहुत कुछ सिखा जाती है अगर हम सीखना चाहें तो। आइए पक्षियों से सीखें। हल्के होकर रहें और उन्मुक्त रहें। जैसे पक्षी डाली से चिपका नहीं रहता, वैसे ही चीजों से चिपकने की आदत न डालें। अवसर को पहचानें और उसका फायदा उठाना सीखें। अपनी प्रतिभा दिखाने को तैयार रहें। अपने चारों तरफ देखें और सावधान रहना सीखें। अपनों के साथ समय बिताएं और अच्छे लोगों का साथ जब भी मिले उसका आनंद उठाना ना भूलें। जो शक्ति को बनाए रखे और बढ़ाता रहे वही खाएं। अपने लिए समय निकालना भी बड़ा जरूरी है। अपने आप को संभालें, अपने लिए समय निकालें। परिस्थितियों का स्वागत करें। जैसे पक्षी हर मौसम के लिए तैयार रहते हैं। अपने जीवन को चलाने के लिए मेहनत भी खुद को ही करनी होती है। और मेहनत के बाद एक छोटी सी झपकी या कुछ पलों का थोड़ा सा आराम लेने से चूकना नहीं चाहिए। पक्षी हमें सिखाते हैं आगे बढ़ने का नाम जिंदगी है। इसके लिए जैसे पक्षी को अपने पंखों पर भरोसा होता है कि वे उसे संभाल ही लेंगे, ठीक वैसे ही अपने आप पर, अपने कौशलों पर भरोसा रखें। अपने आप को जांचते भी रहें। मेहनती होना और परिवार को प्यार करना सीखें।